जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। काफ़ी अर्से पहले मैंने वीडियो रखी थी ये कबूतर के बारे में। तो इसके शायद पर भी आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। तो डेली के हिसाब से मैं इसको चेक करता रहता हूँ। तो आज ये ज़्यादातर यहाँ पे बैठता है, ये देखिए। तो आज दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पे दिखी कि इसने शायद अंडा दिया है। मैं इसको नर समझ रहा था, पर ये तो शायद मादा है। तो इसने अंडा भी दिया है, और अंडा इसने घोंसले के बगैर बनाया, क्योंकि ये उड़ नहीं सकता। तो इसके पास वो अभी जो नेचुरल प्रोसेस है वो इसके पास नहीं है। तो ये देखें, तो ये अंडा मुझे थोड़ा साइज़ से छोटा लग रहा है। फिर शायद इसका जो नेचुरल प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हुआ। तो इस हिसाब से, तो अगर किसी दोस्त के पास इसकी कोई इन्फॉर्मेशन हो। अभी तक मैंने संडे को टच भी नहीं किया, क्योंकि कभी कभार हाथ लगाने से भी ये इसके अंदर जो बच्चा वगैरह होगा वो भी ख़राब हो जाएगा। तो अगर कोई दोस्त है तो वो मुझे थोड़ा बता सकता है, या कोई एक्सपर्ट बंदा हो कि इसको कैसे करना चाहिए। ये अंडे के करीब जब जाता हूँ तो ये थोड़ी परेशान हो जाती है। तो ये शायद अंडा इसी का लग रहा है मुझे। तो इसको वीडियो को थोड़ा शेयर करें किसी दोस्त के साथ, किसी एक्सपर्ट के साथ, कि वो थोड़ी मुझे एडवाइस दे दे, तो बड़ी मेहरबानी होगी।